साथियों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल सूरज कार्गो जी में। हम आज आए हुए हैं अपनी शॉप से करीब 70 किलोमीटर दूर। यहाँ पे एक गाड़ी आई हुई थी, अपने मिलने वाले थे, उनकी गाड़ी एयरपोर्ट आए हुए थे, लखनऊ एयरपोर्ट, जहाँ पे आकर उनकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। देखिए बात, ये देखिए मीटर, फोटो क्लियर नहीं आ रहा भाई। भाई इसमें तो चिकन जन लाइट नहीं आ रही है। पहला नंबर तो चिकन जन लाइट तो आनी चाहिए थी गाड़ी में। चलिए देखिए, ये देखिए क्रैंक किया, कुछ नहीं आया। तो सबसे पहले अपना हम टूल लगाते हैं, चेक करते हैं क्या इशू हो सकता है, क्योंकि चेक इंजन लाइट आ रही है या नहीं आ रही। अगर नहीं क्रैंक कर दिया, कुछ नहीं हुआ। आइए देखते हैं अपना टूल लगा करके, क्योंकि अपनी गाड़ी को स्टार्ट होना चाहिए था। अब किसी ने भाई ने बताया डीजल की इशू है। चलिए हमने मान लिया डीजल का इशू है, फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार। आ गए अपनी हम गाड़ी के ऊपर, टाइट है प्रॉपर ये ये टाइट है। ये देखिए कोई आया टेक्नीशियन जो आया है, देखा है भाई निकाल करके। ये देखिए पंप हमारा, देखते हैं वैसे ये तो हैंड प्राइमर तो हमारा पूर्ण रूप से टाइट हो रखा है, फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार, क्योंकि किसी ने बताया है। डीजल बहुत परफेक्ट है, कोई इशू नहीं है भाई। हल्का सा बबल आ रहे हैं, हो सकता है, मगर इतना स्टार्टिंग होनी चाहिए गाड़ी, क्योंकि हैंड प्राइमर पूरा टाइट है। आइए चलते हैं अपने टूल के ऊपर, देखते हैं क्या इशू है। ये गाड़ी अपनी शॉप से 70 किलोमीटर दूर खड़ी हुई थी भैया। धूप बहुत ज़्यादा है। लोकल अगर टेक्नीशियन बताया तो उसने बता दिया कि इसमें फ्यूल नहीं आ रहा, इसका मोटर काम नहीं कर रहा। और साथियों, आपको तो मालूम ही कि फॉर्च्यूनर में मोटर नहीं होता है। साथियों, आ गए हम अपने डाइजन प्रो के ऊपर, खोलते हैं इसको, देखते हैं क्या फॉल्ट आ रहा है कि नीचे हमारा ऑन है। कॉमन पे जाएंगे, आपको तो मालूम है मैंने सब कॉमन में सेव कर रखा है अपना। टोयोटा को क्लिक करेंगे, टोयोटा को क्लिक कर दिया हमने, ओके किया। थोड़ा सा वेट करेंगे। ये आए हुए अपने हम शॉप से 70 किलोमीटर दूर, अमौसी एयरपोर्ट है लखनऊ, वहीं पे आए हुए हैं। ऑटोमेटिक करते हैं स्कैन। यहाँ लोकल टेक्नीशियन को बुलाया था तो उसने बता दिया कि इसका टंकी का मोटर काम नहीं कर रहा है, जबकि आप लोगों को मालूम है अगर हैंड प्राइमर होता है तो उसमें टंकी का मोटर नहीं होता है। चलिए, किसने क्या बताया हमें उससे कोई लेना देना है, हम अपने काम पे फोकस करते हैं। करते इसको रुक के ओके कर दिया। 2012 मॉडल हमारी गाड़ी है, होने देते हैं स्कैन। हम करते हैं ECM को स्कैन और इमोबिलाइजर को, दो चीज़ स्कैन करते हैं। गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं होती, उसके बाद क्योंकि लाइट नहीं आएगा। अगर स्कैन हो गया तो हमारे मीटर में लाइट नहीं आ रही है, मीटर खराब फॉल्ट हो सकता है। और अगर नहीं हुई तो फिर ECM, देखिए हो गया स्कैन, इमोबिलाइजर नॉर्मल है। और करते हैं कि डायग्नोस का लिस्ट में हमारा क्या इशू आ रहा है। ये देखिए हमारे फॉल्ट आए हैं, क्या क्या फॉल्ट आ रहा है। फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर सर्किट, स्टेबिलिटी माल फंक्शन, और लोडिंग आइडलिंग, फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर की बनना, माल फंक्शन का बनना। सर इतने फॉल्ट आए हुए हैं। चलिए एक बार इनको क्लियर करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या इशू होता है, कुछ बनता है। नो फॉल्ट कोड करते हैं इसको हम दोबारा से डायग्नोस। सभी को हमने क्लियर कर दिया, दोबारा से सर करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या इशू आता है, कुछ बनता है नहीं बनता। ये देखिए हमारा RPM नहीं उठ रहा, RPM की सुई बिल्कुल नहीं उठी जिसको उठना चाहिए था। और करते हैं इसको हम बैक जा कर के दोबारा से स्कैन कि क्या फॉल्ट जनरेट हो रहा है। ECM को कर लेते हैं स्कैन, क्या बन रहा, कोई फॉल्ट नहीं शो किया। अब यहाँ से डाटा को जो है रीड स्ट्रीम करते हैं एक बार, भाई कोई फॉल्ट नहीं बना,
चलिए सर, करने पे कोई दिक्कत नहीं है और फिर गाड़ी स्टार्ट होनी चाहिए थी। तो यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे कॉमर्शियल प्रेशर सेंसर सर्किट 2 को, फिर से ओके ऊपर जाएंगे, इंजन स्पीड को सेलेक्ट करेंगे हम। और स्टार्टिंग के लिए यही 2-3 चीज़ें चेक करनी होती है। हमारा फ्यूल का बार, प्रेशर का बार कितना बनना है, और दूसरी चीज़ यह है कि हमारा इंजन आरपीएम वर्क कर रहा नहीं कर रहा, उतने में अपना काम चल जाता है। करते हैं ऊपर स्क्रॉल, चलने दीजिए। फ्यूल रिटर्न टेम्परेचर कोई मतलब नहीं इसको देखने के लिए हमें, क्योंकि ये तो दूसरी चीज़ के लिए होता है, ऐसे नहीं होता है। हमें 2 ही चीज़ सिर्फ देखनी थी अपनी। कहाँ चला गया भाई? कॉमर्शियल प्रेशर सेट कर लिया, इंजन स्पीड। चलिए 2 ही को हम देखते हैं कि क्या इशू है। ये देखिए हमारा PCI में बनना है, इसको हम बाद में कन्वर्ट कर लेते हैं एक बार। क्रैंक करते हुए इसको 300 बार बनना चाहिए, और जो इंजन का आरपीएम है ये हमारा बन जाना चाहिए 180 प्लस, और अगर क्वार्टर जेड वगैरह है तो 200। करते हैं क्रैंक। साथियों उसमें तो दोनों नहीं बनना है, इसमें दोनों नहीं बनना है, शो कर रहा है। आइए देखते हैं, प्रेजेंट टाइम मैनुअली चेक करना पड़ेगा फिर एक बार, क्योंकि इंजन का आरपीएम तो वर्क करना चाहिए था। करते हैं दोबारा डाटा, करते हैं दोबारा से एक बार। इतना लंबा क्रैंक कर दिया, कोई फॉल्ट जनरेट हुआ नहीं, कोई ट्रबल फॉल्ट कोड नहीं बना है अभी। करते हैं डाटा रीड स्ट्रीम भाई, कुछ ना कुछ तो बनना चाहिए था। साथियों हम रास्ते में थे तो आपने देख लिया, लगभग सारे फ्यूज दिले हमने चेक कर लिए हैं। ठीक है, जो हमें फॉल्ट दिखाई दिया अभी, आइए आपको दिखाते हैं। अगर आपको दिखाई दे रहा हो, थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करेंगे हम। रास्ते में कहीं कंटेक्टर का काम चल रहा था, रिपेयरिंग का काम चल रहा है। ये देखिए एक पत्थर का टुकड़ा आया है, जो कि अंदर आया है, जिसने क्रैंक सेंसर की तार को काट दिया। जिसने क्रैंक सेंसर की तार को, वायर को काट दिया है, इसका यही मेन रीज़न है भैया। इसलिए कोई सिग्नल आ ही नहीं रहा आरपीएम का, इसलिए हमारी आरपीएम की सुई भी नहीं उठ रही है, और मीटर का बल्ब ख़राब हो रखा है। मीटर में चेक इंजन लाइट नहीं आती है। अगर हमारा OBD कनेक्ट हो गया तो उसका भी ECM हमारा सही है अभी प्रेजेंट टाइम में। ये देखिए यहाँ पे पत्थर के लगा हुआ, क्लियर कर रहे हैं, क्लियर हो नहीं पा रहा। यहाँ पे पत्थर लगा हुआ है, तार को हम जोड़ करके करते हैं टेप, दिखाते थे गाड़ी स्टार्ट करके। साथियों ये हमने जहाँ पत्थर लगा था वायर को जोड़ लिया है सही करके, और एयरपोर्ट के अंदर गाड़ी है तो फटाफट करके हमें काम करके निकलना भी है यहाँ से। चलिए जोड़ दिया, देखते हैं चला कर क्या होता है। साथियों हमारी लाइटें सारी आ रही है, और चेक इंजन लाइट नहीं आ रही थी, मगर हमने स्कैनर को कनेक्ट किया तो हमारा स्कैनर कनेक्ट हो गया। इसका मतलब है कि हमारा मल्टीमीटर में कोई फॉल्ट हो सकता है, इसका वायर डिस्कनेक्ट हो सकता है चेक इंजन लाइट का, और इसे हमारा ऑन है, हो रहा है प्रॉपर, क्योंकि इसके अंदर कनेक्ट हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आगे चलती हुई गाड़ी में कोई पत्थर टाइल का टुकड़ा सा उछल के लगा है गाड़ी में, इसने क्रैंक सेंसर को, वायर को काट दिया। आप सबको मालूम है कि वो क्रैंक सेंसर की जो वायर होता है बिल्कुल उसके नीचे ही होता है। चलिए उसको हमने जोड़ के टेप कर दिया, आपको दिखाया, सेल मार के देखते हैं क्या है। जो पहले आरपीएम नहीं उठ रहा था, उठ रहा नहीं उठ रहा, हो गई दोस्तों, थोड़ा सा लंबा क्रैंक लिया, हो गई स्टार्ट। और जो फॉल्ट बन रहे थे तो क्या करेंगे, सेंसर का नहीं बन सकते हैं ना, फ्यूल प्रेशर रेगुलेटर वगैरह का। ये देखिए इसलिए हो गई स्टार्ट, गुड कंडीशन, कोई दिक्कत नहीं, धन्यवाद। ये देखिए साथियों, सेल मारते हमारा आरपीएम भी उठ गया, और जो दोनों का प्रेशर भी आ गया था। मतलब कि कॉमर्शियल सेंसर का अगर वायर ब्रेक होगा या काम नहीं करेगा तो फॉल्ट बन सकता है। मगर देखिए फॉल्ट घुमाने वाला था, क्योंकि मगर हम थोड़ा सा ध्यान दे दें कि आरपीएम क्यों नहीं उठ रहे, आरपीएम उठने चाहिए थे, तो थोड़ा ध्यान चला गया, नहीं तो लापरवाही हो जाती है यहाँ पे। आइए देखते हैं और कोई फॉल्ट बनना है प्रेजेंट टाइम में। अभी भी भैया कोई फॉल्ट नहीं बनना है, बताइए क्या करें, कैसे करेगा टेक्नीशियन से स्कैनर के सहारे काम, अगर उसको जानकारी नहीं होगी तो। धन्यवाद। साथियों ये आए हुए थे अपने एयरपोर्ट के पार्किंग से, गाड़ी उठा करके लाए हैं,
ये देखिए सब फ्लाइटें खड़ी हुई हैं।